स्टूडेंट्स तो वर्चुअल यूनिवर्सिटी में खुश आंदीव उम्मीद है आप ठीक ठाक होंगे और अपनी स्टडी को जारी रखे होंगे तो जैसा जानते जैसे अगर आप तो आपने, आपने हैं। पिछली वीडियो देखने आपको बताया था कि आपके जो मिड टर्म एग्जाम्स हैं और फाइनल टर्म एग्जाम्स हैं कब होंगे तो उससे आगे वो तो आपको पता चल गया की उसकी डेट क्या है लेकिन उस तारीख तक अब में क्या होना है तो इसके ऊपर आज डिस्कस करते हैं और अगले दिन बड़े इंपॉर्टेंट है आपके लिए आ उसमें क्या क्या होगा ये सारी चीजें देख लेते हैं टॉपिक्स में जैसा कि आप देख रहे हैं नवंबर से लेकर जैसा कि आज नवंबर है आज से लेकर 11 दिसंबर तक तकरीबन तक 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 दिन बनते हैं उस दौरान क्या क्या होगा सारी चीजें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और आप तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकॉन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट जो भी वीडियो बने वो आप तक पहुंच जाए और आपको सर्च ना करनी पड़े तो तो, आ, जैसा कि आप जानते हैं कि 16 अक्टूबर को आपकी क्लासेस स्टार्ट हुई थी और क्लासेस स्टार्ट हुए तकरीबन आज 20 दिन हो चुके हैं और आपको ये भी अंदाजा हो चुका है कि अब आपके जो मिड टर्म है वो कब होने हैं हैं जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, 11 दिसंबर लिखा हुआ है तो अब इन 35 दिनों में क्या क्या होने वाला है ये हम डिस्कस करते हैं सील के लिए ओपन करते हैं सबसे पहले और फिर बताता हूँ मैं आपको की आपने अब इसमें क्या क्या चीजें कर स्पेशली जो फर्स्ट सेमेस्टर वाले है उनके लिए ये वीडियो इम्पोर्टेंट है और इसके करते हैं। ये हमने एक एल एम एस ओपन कर लिया है और जैसे की आप देख रहे हैं एल एम एस है और यहाँ पे आपने अपना एल एम एस इस तरह ओपन कर लेना है और जो मैं जैसे बताता जा रहा हूँ आपने चेक अब जो हमारा पहला टॉपिक था छे नवम्बर से लेकर ग्यारह दिसंबर तक क्या क्या होंगे अब आ, अब तक तो आपके लेक्चर चल रहे थे जैसा कि आप देखते हैं कि वीडियोस, वीडियोस वीडियोस आप आ रहे थे देख रहे थे उनको लेसेंस देख रहे थे और ये भी था कि अब आपने टेक्स जो तैयारी वगैरह किस तरह कर तो मैंने हमेशा आपको ये कहा है कि तैयारी से पहले आपने अपने अपनी असाइनमेंट क्वीज और जी को फोकस करना है उसके लिए उसकी इम्पोर्टेंस क्या है मैं आपको बता देता हूँ एक सब्जेक्ट हम यहाँ पे चेक करते हैं और इसकी जाके देखते हैं असैसमेंट ये भी नहीं आई ये असैसमेंट की ऑलमोस्ट जो है ना वो आ चुकी है सभी सब्जेक्ट में अगर किसी के अभी तक नहीं आई तो वो कोई इशू नहीं है आप अपने सब्जेक्ट में चेक कीजिएगा तो वो इंशाल्लाह आपको मिल जाएगी तो यहाँ पे देखें कि इस तरह की स्कीम आप अपने सब्जेक्ट में चेक कर लीजिएगा अब जो मैं बताने जा रहा हूँ कि ये जो 35 डेज है ना असल में, में क्या क्या चीजें होनी है और ये थर्टी डेज ही आपको मेड की तरफ लेके जाएंगे और पास कराने में अहम रोल अदा करेंगे इन पैंतीस दिनों में जो भी आप कर लेंगे वो जो समझ लें कि एक आ, अगले जो आपका फाइनल टर्म तक का सफर होगा के लिए बनती जाएगी अब यहाँ पे देखे जो थ्री परसेंट फाइनल है फाइनल तक तो हम सोचते ही नहीं है कि अभी हमने जो मिड टर्म टर्म तक है ना तब तक लिखा है 25 परसेंट का मिड टर्म है 8 परसेंट के क्विजे हैं, 4 परसेंट के असाइनमेंट हैं और 3 परसेंट का जीत अभी हम इसको फोकस कर रहे हैं और यहाँ देखें कि 8 और 4, 12 और 3, 15, 15 परसेंट की एक्टिविटीज हैं जो इम्पोर्टेंट है और ये देखिए प्रोजेक्ट हैं और क्विजेस हैं प्रैक्टिकल कुछ लोगों के होंगे कुछ लोगों ने प्रोजेक्ट की सिलेक्शन करनी है तो इन तीनों चीजों का जी डी असाइनमेंट क्विज़ इनका टोटल जो हमें नजर आ रहा है वो है पंद्रह और इस पंद्रह ने आपको लेके जाना इस तरफ़ क्योंकि आ, कुछ प्रोजेक्ट आ, जो सब्जेक्ट्स हैं उसमें उन्होंने बताया है कि आपने इन सभी से मिला के बीस परसेंट लेने हैं। टोटल पंद्रह और पच्चीस ये बनते हैं चालीस परसेंट तो चालीस में से बीस परसेंट आप लेंगे तो फिर आप इस चार्ज इसलिए जरूरी है कि ये जो असाइनमेंट क्विज़ और ये आप बहुत अच्छे तरीके से करें और अगर और आप अगर, अच्छे तरीके से करेंगे आप अच्छे नंबर बना लेंगे मिड में भी आप थोड़े से नंबर लेंगे तो आपका जो तो का टारगेट है वो आपका पूरा हो जाएगा और आप फाइनल का ये आपने अपने हर सब्जेक्ट के अनाउंसमेंट में इस बारे में पढ़ लेना है। अब आ जाए तो ये जो अब जो आ जाए असाइनमेंट और क्विज है ये क्या है <coughs> यहाँ पे देखें तो असाइनमेंट का टैब है जी का टैब है और यहाँ पे आपका टैब है क्वीज का अब चूंकि चौथा हफ्ता स्टार्ट हो चुका है तो आज से लेकर अगले जो चार हफ्ते हैं वो इंतहा इम्पोर्टेंट है और इसमें ये सारी चीजें आनी है अगर हम अनाउंसमेंट पढ़ें तो यहाँ पे आप लोग तो सारी चीजें बताना शुरू कर देंगे बहुत सारे लोगों की जो क्वीज और जी डी बी के बारे में अनाउंसमेंट आ भी गई होंगी और उसके बाद अगर हम इनके देखें लेसन इंडेक्स तो हमें वहां पे भी नजर आएगा यहाँ पे देखें कि लेसन इंडेक्स मैंने ओपन किया है एक सब्जेक्ट का थ्री जीरो वन तो यहाँ पे लिखा हुआ है की जो क्वीज नंबर वन है वो आपका आ जाएगा दसवें लैसन के बाद और लेसन कब ओपन होगा खत्म होगा अब अगर हम पीछे जाए थ्री वन जीरो में तो देखें कि दस लैसेंस यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं और बताया क्या गया था दस लेसन के बाद क्विज आ जाएगा इसका मतलब है ये कल या परसों तक ये क्विज ओपन हो जाएगा हो जाएगा और अब जैसे चौदह इसके लेसन ओपन कंप्लीट होंगे तो असाइनमेंट आ जाएगी फिर उन्नीस के बाद फिर क्विज आ जाएगा और उसके बाद बीस इक्कीस और बाईस लेसन जैसे ही कम्प्लीट होंगे तो ये शेड्यूल इसके अंदर नजर आ रहा है तो मतलब है यहाँ पे दस लेसन कम्प्लीट हो चुके हैं और स्टूडेंट को फौरी तौर पर अपने क्वीज की तैयारी रेडी रखनी चाहिए की क्विज अब आने ही वाला है अगर तो इस तक इसको चेक करें तो यहाँ देखे ये फिफ्टी फोर तक ओपन है लेसेंस और क्वीज नंबर वन यहाँ पे लिखा हुआ है और फिफ्टी फोर कम्प्लीट हो चुके हैं थर्ड वीक तक यानी ये वीक वन था टू था थ्री था आज आज छह नवंबर है और जो चौथा हफ्ता है वो स्टार्ट हो चुका है तो तीसरे हफ्ते के एंड में उन्होंने क्विज लिखा हुआ है और चौथा हफ्ता स्टार्ट हुआ है आज से तो हो चुका है तो इसका मतलब है कि ये करंट वीक जो जैसे ही खत्म हुआ तो क्विज के लिए रेडी है इतने लेसन हो चुके हैं अब क्विज के लिए ये कल या परसों से भी ये क्विज हो जाएगा इस तरह अगर हम बाकी चेक करें सब्जेक्ट को आपने इसी तरह अपने सब्जेक्ट भी चेक कर को चेक करें यहाँ पे भी हमें नजर आ जाएगा यहाँ पे कुछ नहीं लिखा हुआ लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पे क्विज नहीं होंगे या साइन ये सारी चीजें अपडेट होने वाली है आजकल एक आधे दिन के अंदर उसके लिए रेडी रहिए आप और उसके बाद असाइनमेंट्स भी आनी है क्विज भी आने हैं जी भी आनी है इन ती, तीनों चीजों को आपने अच्छी तरीके से करना है बिल्कुल भी इन तरफ से आपने बेफिक्री जाहिर नहीं करनी और इनको अच्छे तरीके करना से करना है ये जो असाइनमेंट या कुस जी डी से आते हैं कहां ये आपके इन्हीं हैंड से ही आते हैं जो आपको यहाँ पे हम बार बार कहते हैं कि आप अपने एल में हैंडआउट्स डाउनलोड कर लें, वीडियो देखें दोनों एक ही चीज होती है जब हम नाम लेते हैं तो फिर स्टूडेंट समझ जाए कि शायद लग -लग। दोनों अलग अलग दोनों अलग नई चीज है ये बिल्कुल एक ही जैसी चीज है और जिसे हम हैंडआउट्स का नाम देते हैं। तो हैंड के अंदर से ही आपके क्विज होने हैं उसी में से ही आपकी असाइनमेंट आनी है इसलिए अब तक अगर आपने एक भी लेसन नहीं लिया तो कोई मसला नहीं है के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है लेकिन आपने करना क्या है कि पिछला जो है ना आप फौरी तौर पर जल्द अज अपना बर्डन कम करें और उसको कंप्लीट कर अगर हम इंग्लिश फाइव वन सिक्स को चेक करें आ, टीचिंग बिजनेस हमें भी वहाँ पे कुछ शेड्यूल नजर आ सकता है करंट वीक थर्ड खत्म हो चला है और फोर्थ वीक स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे देखिए आखिर में भी क्विज़ नंबर वन लिखा हुआ है इस तरह हम आ, अपने स्टडी के जो सफर में है वो चौथा आज से स्टार्ट हो चुका है और इस हफ्ते में सारी एक्ट होनी है क्विज होंगे असाइनमेंट होंगी जी होंगे और ये हफ्ता कहाँ से स्टार्ट होगा आज से स्टार्ट हो चुका है मंडे है 6 नवंबर है और ये अगले दिन ये हफ्ता और ये हफ्ता, ये हफ्ता, हफ्ता यानी कि एक हफ्ता दो चार और जो बाकी दिन है दिसंबर के दिसंबर का जो है आपको पता है कि ग्यारह तारीख को होगा तो ये वाला हफ्ता पांच हफ्ते आपके इंतहाई इम्पोर्टेंट है इस चीज को लेके की आप जी डी भी असाइनमेंट वगैरह सारी चीजें आपने करनी है और इनको अच्छे तरीके से करना है कॉपी पेस्ट नहीं करना आ, इंटरनेट से हर चीज नहीं ढूंढनी क्योंकि आप, आप, अप, आप, अप। आप, आप, से अपनी असाइनमेंट बनाए और क्विज़ को अच्छे तरीके से पढ़ के हल करें बहुत सारे ग्रुप्स में आपको पुरानी फाइल्स भी मिल जाती है उनसे भी हेल्प हो जाती है लेकिन याद रखें कि जो बेसिक बात है की क्विज आखिर बनते कहा वो क्विज आपके इन्हीं हैंड से बनते हैंड हैंडआउट्स हर हैंड रोड पड़े होते हैं जैसे अभी हमने खोला हुआ है इंग्लिश फाइव वन सिक्स पांच सौ सोलह तो डाउनलोड फाइल में और यहाँ में देखें ये हैंड रोड पड़ा हुआ है तो याद रखें <coughs> बनते हैं आपके वो सारे के सारे बुक्स के अंदर से बनते हैं फिर उनमें से आ, कुछ चीजें आउट हो जाती हैं बाहर ले जाते तो फाइल करके फिर उसमें से भी आ, देख लेते हैं लेकिन जो बेसिक है जो एक सोर्स है क्विज़ का वो ये यही बुक्स होती है अच्छे तरीके से आप रेडी करें कंसेप्ट क्लियर करें तो इनशाला आ, बेहतर से बेहतर नंबर जो है ना इन तीनों चीजों में आप ताकि आपके लिए आ, फाइनल में आ, थोड़ा सा काम आसान हो जाए बिल्कुल की तरह है कि आप पहले 10-12 ओवर अच्छे खेल जाते हैं तो आप देखते हैं कि फिर आपका स्कोर बड़ा अच्छा हो जाता शुरू के 10 से 15 ओवर ही आप स्लो खेलते हैं उसमें से आपका रन रेडी नहीं होता मैं एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूँ आज वर्ल्ड कप चल रहा है तो आपने मैच बहुत सारे देखे होंगे की किस में क्या वजह तो क्यों स्कोर कम बना तो यही वजह है की आपने शुरू से ही एक चीज को अच्छे कि इसे मैनेज करके लिखना है और प्रॉपर लिखना है अब जो हमारा अगला काम है वो आपके लिए जीडीबी कैसे सबमिट करनी है असाइनमेंट्स कैसे बनानी है क्विज कैसे करने हैं और प्रोजेक्ट की सिलेक्शन कैसे करेंगे ये इसके ऊपर आपको इंशाल्लाह अगले दो दिनों में वीडियोस मिल जाएंगी और जो प्रैक्टिकल्स हैं जैसे कि पी सीएस201 पी होता है जिस सब्जेक्ट के साथ पी लिखा होता है ना तो प्रैक्टिकल होता है वो कैसे होंगे इसके ऊपर भी हम इन आपके लिए वीडियो ले आएंगे उसके लिए जरूरी है कि आप सब्सक्राइब लाजमी कर लें ताकि जो इस तरह की वीडियोस बने फौरन आप तक पहुंचती जाए तो ये आज की जो वीडियो थी सिर्फ आपको ना रेडी करने के लिए है कि आप रेडी हो जाए ये मैंने नीचे लिखा होगा सेफ्टी फास्टन सीट अपना सीट बेल्ट बेल्ट अपना बांध लीजिए इसका मतलब यह होता है कि आप अब आप अब तेजी से सफर करने वाले हैं और आप सेफ रहे तो उम्मीद है कि ये बातें आज की सुन के आप तैयार हो गए होंगे अपने आने वाले चीज के लिए और उसमें तो कोई भी मसला हो तो फिर इनशाला इसी चैनल के ऊपर वापस आके आप देख सकते हैं वापस आने के लिए जरूरी है कि आप सब्सक्राइब कर ले कमेंट्स कीजिएगा लाइक कीजिएगा दूसरों के साथ शेयर लाजमी कीजिएगा ताकि अगर इसमें से कोई इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी तो वो दूसरों को भी इंशाल्लाह अच्छी लगेगी आपका फायदा हुआ तो तब तो भी ये फायदा लाजमी पहुंचाए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह